ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਨਮਸਕਾਰ, ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ। ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ, ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਕੋਈ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਹਾਂ। ਦੇਖੋ, ਕੱਲ੍ਹ ਬਚ ਗਏ ਸੀ ਚਾਵਲ, ਦੇਖਿਆ ਇੰਨੇ ਕੁ ਚਾਵਲ। ਜਦੋਂ ਖਾਣਾ ਬਣਾਈਏ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਬਚ ਗਿਆ ਚਿਕਨ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੀ ਬਚੇ ਹੋਏ ਚਾਵਲਾਂ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੀਏ, ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਬਚੇ ਹੋਏ ਚਾਵਲ ਅਤੇ ਚਿਕਨ ਦੀ ਬਿਰਿਆਨੀ। ਆਓ ਫਿਰ ਚੱਲੀਏ ਬਿਰਿਆਨੀ ਵਾਸਤੇ। ਮੈਂ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਅਦਰਕ ਪਿਆਜ਼ ਅਤੇ ਇਹ ਹੈਗਾ ਜੇ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਨਿੰਬੂ ਦਾ ਰਸ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਗਰਮ ਮਸਾਲੇ ਅਤੇ ਇਹ ਉਹ ਅਦਰਕ ਲਸਣ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹ ਵੇ ਪਿਆਜ਼ ਕੱਟਿਆ ਹੋਇਆ, ਅਤੇ ਇਹ ਹੈਗਾ ਵੇ ਕੇਸਰ। ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਲਸਣ ਅਤੇ ਅਦਰਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਨਿੱਕੇ ਜਿਹੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੀਸਾਂ ਆਲਸ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੱਟ ਲੈਣਾ, ਕੁੱਟ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਬਰੀਕ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਅਸੀਂ ਦੇਸੀ ਘੀ ਪਾ ਲਿਆ 2 ਚਮਚ, ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਦੇਸੀ ਘੀ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਿਰਿਆਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਘੀ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਕੱਢ ਲਿਆ ਪਾਵਾਂਗੀ, ਪਰ ਉੱਪਰੋਂ ਪਾਵਾਂਗੀ, ਅਜੇ ਇੰਨਾ ਹੀ ਹੈ। ਚਾਵਲ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਘੀ, ਕੋਈ ਮਸਾਲਾ, ਕੋਈ ਨਮਕ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਖੜ੍ਹੇ ਮਸਾਲੇ ਆ ਨਾ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਲੈਣੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਭੁੰਨ ਲੈਣਾ। ਭੁੰਨ ਕੇ ਅਤੇ ਲਓ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੀ ਬਰਾਊਨ ਕਰਨਾ। ਖੁਸ਼ਬੂ ਬਿਰਿਆਨੀ ਨਾਮ ਹੈ ਮਸਾਲਿਆਂ ਦਾ। ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਚਿਕਨ ਵਿੱਚ ਮਸਾਲਾ ਪਾਇਆ ਕੋਈ, ਅਤੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਮਕ ਮਿਰਚ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਪਿਆਜ਼ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਮਸਾਲੇ ਪਾ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਪਿਆਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਵਾਲਾ ਭੁੰਨ ਲੈਣਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਲਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਲਾਲ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਉਹ ਦਮ ਬਿਰਿਆਨੀ ਵਿੱਚ ਕਰੀਦੇ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਰੈਡੀਮੇਡ ਹੀ ਪਿਆ, ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੀ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪਿਆਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਬਿਰਿਆਨੀ ਫਿਰ ਵੀ ਬਣੇਗੀ ਬਹੁਤ ਟੇਸਟੀ। ਇਹ ਜੀ ਅਸੀਂ ਪਿਆਜ਼ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਹੈ, ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ, ਚਾਵਲ ਨੇ, ਅਤੇ ਚਾਵਲ ਬਿਲਕੁਲ ਫਿੱਕੇ ਨੇ, ਚਾਵਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਫਿੱਕੇ ਨੇ। ਚਾਵਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਪਰੈਡ ਕਰਕੇ 1/2 ਚਮਚ ਜਿਹੜਾ ਨਮਕ ਦਾ ਪਾ ਦਾਂਗੀ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੱਥ ਨਾਲ ਹਿਲਾ ਦਾਂਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਪਿਆਜ਼ ਮੇਰੇ ਜਲ ਨਾ ਜਾਣ, ਅਤੇ ਇੱਧਰ ਵੀ ਧਿਆਨ ਮਾਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹਿਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਪਿਆਜ਼ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਵਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਪਿਆਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਲਓ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਧਰਾਂ ਇਹ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਚਮਚ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਮਿਕਸਿੰਗ ਕਰ, ਦੇਖ ਲਓ ਚਾਵਲ ਅੱਜ ਵੀ ਦਾਣਾ ਦਾਣਾ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸਰ ਭਿਗੋਇਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਚਾਵਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਚਾਵਲ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਤਾਂ ਉਬਾਲਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ, ਦੇਖੋ ਕੇਸਰ ਆਪਣਾ ਰੰਗ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੁਣੇ ਦਿਖਾਏਗਾ, ਅਤੇ ਇਹ ਚਾਵਲ ਕੇਸਰੀ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਅੱਛਾ, ਫਿਰ ਹੈ 1 ਚਮਚ ਜਿਹੜਾ ਕੱਢਿਆ ਸੀ ਆਪਾਂ ਘਿਓ, ਉਹ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਮਿਕਸਿੰਗ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਚਾਵਲ ਪਾ ਤੇ, ਨਮਕ ਪਾ ਤਾ, ਅਤੇ ਪਾ ਤਾ ਆਪਾਂ ਘੀ ਅਤੇ ਕੇਸਰ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪਿਆਜ਼ ਨੇ ਇਹ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਮੈਂ ਆਸਤਾ ਵੀ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨੇੜਿਓਂ ਦੀ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਮਸਾਲੇ ਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਹਿਸਤਾ ਕਰ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜਲਣ ਦਾ, ਕਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਫਿਰ ਸ਼ਕਲ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੀ, ਓ ਜਲ ਗਿਆ, ਸੋ ਸੋਰੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪਿਆਜ਼ ਇੱਦਾਂ ਪੱਕੇਗਾ, ਇਹਨੇ ਚਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਹੋਰ ਵੀ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਹਾਂ ਜੋ ਆਪਾਂ ਕਰਨਾ। ਲਓ ਜੀ, ਇਹ ਨਾ ਸਾਡੇ ਘਰੋਂ ਉਤਰੇ ਨੇ ਬੈਂਗਣ, ਹਾਏ ਇਹ ਤਾਂ ਕਾਣਾ ਹੈ,
काने नूं बुरा मारांगे। असीं स्प्रे नहीं ना करते बिल्कुल भी। बाकी बैंगन ठीक ने, एक बैंगन काना, काने नूं नहीं वरतांगे। तो ये जड़े हैं कल दिखावांगी इन्हां दा भड़का। अज पता की दिखाना, अज इन्हां दी आ जड़े हैं ना बैंगन, बैंगनी, अज ये परवी बैंगनी ते आलू, ये तुहानूं दिखांदियां नाल नाल बनावांगी दोपहर दे लंच वास्ते। ये बैंगन है धो के ते सुकाए भी ने, याद रखो सुकाने जरूर ने, गिले नहीं पाने। इन्हां नूं असीं गोल गोल कट लेना। एक मिनट दिखा दें बॉर्ज दा वरती हाँ, क्योंकि मैं हर रोज़ एक क्वेश्चन हुंदा है कि तुसी ऑलिव ऑयल केड़ा वरतदे हो। बॉर्ज दा ऑलिव ऑयल मैं वरतदी हाँ, इंडियन कुकिंग वाला हैगा वे। तो चलो एनीवे तुसी देख लिया तो मैं पाता। ये आलू जड़े सी ये मैं कट लेने, तो हुण आलू जड़े हैं बहुत, ये ऑलिव ऑयल नूं गर्म नहीं करना हुंदा, तेज़ गर्म नहीं करना हुंदा। तो असी ये आलू जड़े हैं पा देंगे। तो ये जड़े है आलू, इन्होंने आपे ही पक जाना, मैनू लोड़ नहीं पैनी कुछ भी करन दी। जी अपनी बिरयानी वाल, बिरयानी दे प्याज ब्राउन होने शुरू हो गए ने, ते इन्हानू इदा ही थोड़ा जहा असी ब्राउन ही करना है, बहुते काले वाले नहीं करने, पर थोड़े जहा जे होर होंगे। ते उधरों फिर की है, अच्छा हुण तुसीं कहोगे भी दम किवें दवाओगे, ये बिरयानी बनेगी किद्दां। ये बिरयानी इन्नी टेस्टी बनती है कि तुसी हैरान हो जाओगे जदों खाओगे कभी बना के। यह लसन अदरक का जड़ा कुटिया होया पेस्ट है वो असी हुण पा। मैं तुहानूं दस्सिया बिरयानी जड़ा है वो बिल्कुल नाम है मसालियां का, जिन्ने वध पाई जाओगे उन्ने कहणगे वधिया बन गई बिरयानी। पर जरूरी नहीं है बिरयानी जड़ी है घट मसालिया नाल भी वधिया बन सकती है। आलू जड़े ने ये होण लग गए ने, ते इन्हां नूं असीं हिलाना भी कोई नहीं। यह देखो इन्हां नूं मैं माड़ा जिहा इस तरह तां कर दिता कि सारिआं नूं जब तक ये थल्लों पिंक नहीं हो जाते तद तक मैं हिलाने नहीं है, और तेज़ अग ते पे रहेंगे। बहुत डिफरेंट तरह के आलू बैंगन बना रही हूँ। यह हम जी असी पाई है ना लसन ते अदरक, तुसी कहोगे पहला क्यों नहीं पाया, पहला इस करके नहीं पाया कि लसन अदरक सड़ जाता है पहला, जेकर आपां पहला पाईए तो। इस करके लसन अदरक नूं असी पाया थोड़ी जी देर बाद। ये हुण देखो जी दो चीज़ा उधर बन रही, इधर बन रही है, इधर बन रही है, फिर विचों की करीदा हुंदा है। हुण तुहाडे कोल मान लो टाइम नहीं हैगा उधर देखण दा, उहनूं थोड़ा जिहा इस तरह कर दिओ, अज तां विच वी तां उहने पक ही जाणा। सन ये सारा कुछ हुण ना ब्राउन हो गया, राइट। हुण की है, हुण असी इहदे हिस्से दा वी ते नमक चाहीदा ना आपां नूं, इहदे हिस्से दा नमक जिहड़ा है प्याज़ां दे हिस्से दा चुंडी को पाता। जरा को मैं पावांगी मिर्च, ये देगी मिर्च नहीं है, ये वैसे ही मिर्च है। थोड़ा जहा पावांगी गरम मसाला, ठीक है, ज़्यादा नहीं, चावलों के विच इन्ने मसाले मसूले चंगे नहीं लगते। बिरयानिया के विच बहुत मसाले पैंदे ने, पर मैं बना रही हाँ बिल्कुल सिंपल वाली बिरयानी। हुण असी इहदे विच पा देंगे चावल, चावल जड़े ने ना इन्हां नूं मैं जो करना सी, नमक पाना सी जा केसर पाना सी, सब कुछ पाता। इहदे विच जे तुसी पीली वाली चाहुंदे हो ज़्यादा पीली वाली, तां हल्दी भी पा सकदे हो, क्योंकि मेरे तां चिकन विच भी नहीं हल्दी हैगी। ये डिफरेंट तरह की बनावांगी हल्दी तो बिना ही, पीली नहीं बनेगी। हुण जिहड़ा साडे कोल चिकन सीगा उहनूं भी असी इहदे विच पा देना, पा के इहदी अच्छी तरह नाल हिलाना। आहिस्ता कीता होया ना सब कुछ, ठीक है। तो इहदे विच असी ये पा के सारा कुछ पाता, ठीक है। बचे हुए चावलों की बना रही हाँ, कोई ये तो है नहीं भी मैं फ्रैश दी बना रही हाँ, इस करके इनू इदा ही असी ये बना देनी है। तो इनू असी जड़ा नींबू सीगा वो असी ये पावांगे, नींबू भी इदा करके मैं लगता है कि चमचे नाल पावां तो ज़्यादा बैटर रहेगा। यह देखो
चमचे नाल पाता नींबू ते सेमी रखनी है आपां आंच जिहड़ी है उहनू तेज़ नहीं करना ते इहदे विच इस तों इलावा थोड़ी देर नू जरा के पक जाएगी ना फिर माड़ा जिहा इहदे विच मैं पानी भी पावांगी। लो जी हुण असीं इहदे विच ना थोड़ा जिहा कोसा जिहा पानी पावांगे, ठीक है ना। कोसा पानी पा दिता थोड़ा जिहा, एवें ज़्यादा पानी नहीं, कोई तरी तो बनानी नहीं आपां, सिर्फ ये सारा कुछ जिहड़ा इहदी मिक्सिंग जिहड़ी है वह चंगी हो जाए तो इस करके असीं ये पानी पा दिता। हुण एक वारी इहनू देवांगे हिला, देखो पानी नीचे आ रहा है तो एक बारी असीं हिला देना इहनू अच्छी तरह नाल। ये तुसीं समझो कि जुड़ जानी है ना, जुड़ेगी नहीं। और उपरों की असी ये थोड़ा जिहा जिहड़ा देसी घी जिहड़ा सी वो अगेन पा देना। ये हल्दी तो बिना वाली हैगी है, मैं पहला दस रही हाँ, हल्दी जिहड़ी है असी नहीं पाई तो ना ही पानी है। इन्हां नूं असी चार चार कट दे लैणे आ इदां सारिआं नूं, देख पता नहीं है। अच्छा ए अपना बैंगन है वड्डा ते इहनूं असी कर लांगे, वड्डे बैंगन नूं आपां ज़्यादा कट दे सकदे हां। देखो ना असी इत्थे भी देता इधर भी कूले पट बैंगन ने। इहदे विच असी ये वाला जिहड़ा मसाला वे इहदे विच मैं नमक मिर्च हल्दी अमचूर लाल मिर्च ते गरम मसाला पाया होया, इन्हां नूं असी भर लांगे। जिहड़े ने कोई नहीं पाया कुछ भी, ना नमक ना मिर्च, अपने आप ही जिहड़े रड़ गए ने ते इन्हां नूं असी कढ लैणा वे इधर किसी भी चीज़ विच। मैं कढदी हां तवे ते ते इह जिहड़े बैंगन ने इन्हां नूं इदां विच असी पा देना ते इन्हां नूं बहुत मैं तलन वाला घी नहीं पाया ना मैं पाउंदी हां ते इन्हां नूं इदां इहदे विच रड़ जाणगे। फिर आलू ते उह मिक्स करांगी, तुहानू एक गल होर दिखा दें एक मिनट। ये आलू जड़े ना हो गए ना तो मैं कि करना है मिक्सिंग बाद होएगी ये उत्ते वाला मसाला जड़ा है ना ये धूड़ देना, जड़ा मैं नमक मिर्च हल्दी जो भी सीगा जो पक जाएंगे फिर उन्होंने नाल इन्हों की करांगी मिक्सिंग। तो खूबसूरत सब्जी विद गुड टेस्ट बन के हो जाएगी तैयार। इन्हों ना असं इदा करके एक बार हिला देंगे तो इदा करके ना मैं करती हाँ तीर के बिच जड़ा है ना क्योंकि घट घी के बनानी है इन्ना घी मैं पा। वैसे ये बैंगन तो ना सरों के तेल च बहुत वधिया बनते पर साढ़े घर खा नहीं सकते बलजेतरों को एलर्जी है इस करके मैं बनाए ओलिव ऑयल। ओलिव ऑयल में बस इदा इन्हू उल्टाई जाना पलटाई जाना और आहिस्ता से पकाओ बिना ढक्के तो ये बन जाएंगे हो जाएंगे तैयार। बिरयानी कितनी सोहनी पक गई है ते फाइनल टच टू बिरयानी की है जी। हाँ जी दसो जी जिनो फाइनल टच है धनिया ते पुदीना करदा, ये वड्डी गल है करदा बहुत ही खुशबू। अंकल आ रहे आ रहे पुत्र, इन्हां नूं असी इहदी भी खुशबू पुदीने की भी खुशबू है। बिरयानी होनी चाहिए है खुशबुआ वाली और ये बनी खुशबुआ वाली बिरयानी। ये हो गई है रेडी, खावांगे लंच विच। ये बैंगन देखो रेडी हो गए ठीक है ते हुण असीं इहदे विच जिहड़े आलू सी ना ये रला देने हैं ते आलू बैंगन की सब्जी बनेगी ते खावांगे इन्नी स्वाद ते जदों तुसीं परोसोगे काली काली नहीं होएगी इन्ने सोहना रंग होएगा। बस इन एक मिनट लई होर पका के ताकि जिहड़ा आपां नमक मिर्च पाया सी ठीक हो जाए ते ये भी सब्जी साडी बन के हो गई है तैयार।